हज़रत सैद नस्मान गनी रद त आपकी सखावत आपकी सीरत और आपकी शहादत यह हमारे लिए बहुत बड़ी मिसाल है इन शह अगले जुमे इसका बयान होगा आज एक बात सुने और अपना ईमान ताज़ा कीजिए हज़रत सैदास्स्मान गनी आपको ये लकब किस तरह मिला कि आपने रब तला के रास्ते में इतना माल खर्च किया इतना माल खर्च किया कि आका करीम सलात वाम ने फरमाया कि उस्मान के ऊपर आज के बाद कोई मामला नहीं है और ये वो हज़रत सैदिन ऊस्मान गनी रदील तबू हैं जिनके निका में नबी करीम सलात वाम की यक बाद दीगर दो बेटियाँ आई किसी नबी की बेटी किसी शख्स के हक में दो मरतबा नहीं आई ये शानी इम्तियाज़ी आपको सिर्फ हासिल है एक दफ़ा मुल्क शाम से एक ताजर आया उसको अपने तजारत में बड़ा नुकसान हुआ कर्ज चढ़ गया बहुत सारा और हज़र सैद बकर सिद्दीक आप अमीरुल मोमिनीन थे आपके पास आया और अर्ज की कि आप अमीरमिन गए और वैसे भी अमीर गए मेरी ये फरियाद सुनी है आप उस शाम के बंदे को अपने साथ लेकर कमरे में गए बाहर से बजाहे दरवाज़ा बड़ा खूबसूरत था अंदर क्या देखा कि फटी हुई चटाई है। उसके ऊपर बैठाया और अब फरमाने लगे अल्लाह के नेक बंदे मैं तेरी क्या खिदमत करूँगा क्या मदद करूँगा मेरे घर में खुद फाका है खजूरें खा खा के गुजारा कर रहा हूँ ये कौन फरमा लगे गए अमीरमिन वक़्त के खलीफा और आज के हुक्मरान देख के जी गुरबत का आलम यह है कि लोग भूख की वजह से मर रहे हैं और हमारे हुक्मरानों का प्रोटोकॉल ही नहीं खत्म होता एक एक-एक वक़त का खाना नहीं कितने लाखों का आ जाता है वो भी अमीरमिन वो भी खलीफा वकत आपने फरमाया कि मेरे पास तो देने के लिए कुछ नहीं है लेकिन तू तो ऐसा कर कि उस्मान के पास चला जा उसको जाके अपना जो भी मामला सुनाना वो तेरी मदद करेंगे फिर वो बंदा कहने लगा क्या आपका नाम लो। कहने लगे नाम लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसके ऊपर तीन हजार दिरहम कर्ज था फिर वो कहने लगा कि मैं वहां पर जाके क्या कहूँगा तो मोमिनीन फरमाने लगे जहां तेरी सोच खत्म होती है ना जहां पर तेरी सोच की परवाज खत्म होती है वहां से उस्मान की सखावत शुरू होती है वो तेरी सोच से भी बढ़ के तुम्हें अता करेंगे तू जा तो सही जब वो बंदा अमीरमिन हज़रत सैदमान गनी रद्ह तब आपके दरवाजे पर गया दस्तक देनी चाही तो अंदर से आवाज़ आई अपने बच्चों को आप समझा रहे थे कि बेटा दूध और शहद मिक्स करके पी रहे हो दूध भी मीठा है शहद भी मीठा है दोनों को मिक्स करके पी रहे हो बड़ा हैरान हुआ कि उधर से तो बड़ी बात सुन के आया हूं और यहां पर हाल यह है कि दूध और शहद के ऊपर बाप अपने बच्चों को डांट रहे तो फिर हजरत सैदान गनी को आप जब बाहर आए सबसे पहले आपने क्या जुमला बोला वो आज के दौलतमंद हजरात के लिए लम्हे फिक्रिया है जिनके दरवाजे पर मांगने वाले आते हैं वो उनको धुतकार के भगा देते हैं या ये कहते हैं वो तू मांगने आया कि देने आया है दरवाजा आराम से नहीं खटखटा सकता बार बार दरवाजा खटखटाई जा रहा है पुलिस पड़ी हुई है तेरे पीछे ऐसे जुमले नहीं बोले जाते यकीन बोले जाते हैं ऐसे कहते हैं कि भाई तू यहां से खैरात लेने आया कर्ज लेने नहीं आया तू जिस तरह दरवाजा बजा रहा था लेकिन वहां पर क्या था आप बाहर निकले सबसे पहला जुमला जो आपने बयान किया आपने सबसे पहले माजरत की अल्लाह के नेक बंदे मैं अपने बच्चों को समझा रखा था आपने दरवाजे पर दस्तक दी आने में देर होगी ताखिर होगी उसकी माफी चाहता हूँ मैं माजरत चाहता हूँ मैं उसकी अमीरुल मोमिनीन, खुद देते हैं और खुद ही कहते हैं कि मंगतों का भला हो माजरत की चारपाई पे बिठाया वो बंदा बड़ा हैरान क्या देखता है कि दूध का गिलास आया और उस दूध में शहद मिलाया हुआ कि अंदर अपने बच्चों को फरमा रहे थे कि दूध और शहद दोनों मीठी चीज़ें मिक्स नहीं करनी और मुझे पिला रहे हैं दूध और शहद दोनों मिक्स करके फिर उसके बाद और मीठी चीज़ आई वो भी खिलाई फिर उसके बाद जब वो खड़ा हुआ कुछ कहता उससे पहले हजरत सैदनास्मान वनी रद्ल तुक्म दिया आपने फरमाया कि अल्लाह के नेक बंदे तेरे लिए एक ऊंट मैंने तैयार कर दिया उसके ऊपर तेरे कपड़े तेरे बच्चों के कपड़े तेरी बीवी के कपड़े और उसके ऊपर जो तेरे ऊपर कर्ज है उसके डबल देर हम मैंने उस पर सवार कर दिए, जा ले जा फिर वो बंदा कहने लगा कि अमीरमिन ये जो ऊंट आपने दिया है ये कौन वापस करेगा कहने लगे ये मैंने तुझे तोहफे में दिया ये भी साथ ले जा फिर वो बंदा बड़ा हैरान हुआ कहने लगा आप अपने बच्चों को ये नसीहत कर रहे थे कि शहद और दूध मिक्स नहीं करना और मुझे आपने वही डिश पेश की है इसकी क्या वजह है तो अमीरमिन फरमाने लगे रब ने मुझे जो माल अता है ना वो मेरे बच्चों के लिए नहीं अता किया कि मेरे बच्चे उस पर ऐश करें बल्कि मुझे रब तला ने यह माल अता है कि मेरे महबूब की दुखियारी उम्म के काम आ सके मैं उनकी मदद कर सकूँ ये मेरी औलाद के लिए नहीं है कि वो इस पर ऐश करेंगे फिर वो बंदा शुक्रिया अदा करने लगा अमीरमिन आपका शुक्रिया अदा करता हूँ मैं अल्लाह ताला आपको और ज़्यादा दे फिर अमीर उलोमिन फरमाने लगे शुक्रिया मेरा ना अदा कर शुक्रिया अमीर उमोमिन सिद्दीक अकबर का अदा कर जिन्होंने तुझे यहाँ पर भेजा वो बंदा कहने लगा मैंने तो उनका नाम तक नहीं लिया लेकिन फिर भी ये ये सहाबा किराम की शान है ये उनका ईमान है ये उनकी ईमान और ये सखावत है हमारे अंदर कहाँ है